एवरीवन, मैं हूँ चीनी मिनी और चीनी मिनी आज आपको दिखाएगी दुनिया का सबसे आलसी जानवर। ये देखिए, ये है कोआला और ये दुनिया का सबसे आलसी जानवर है जो कि ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में पाया जाता है, नीलगिरी के पेड़ों पर। और ये नीलगिरी के पेड़ों पर ही रहता है समूह के साथ, वहाँ उसके पत्ते खाता है और अपनी ज़िंदगी को बसर करता है। अपनी ज़िंदगी का 99% ये खाने और सोने में ही गुजारता है। तो लगा ले अंदाज़ा कि इससे ज़्यादा आलसी कोई जानवर दुनिया का नहीं है। ये फर्स्ट प्लेस पे पाया जाता है दुनिया का सबसे आलसी जानवर में। इसका नाम है कोआला और ये दिखने में भी बहुत क्यूट लगता है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये क्यूट सी वीडियो और क्यूट सी जानकारी? अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें।